हाय व्यूअर्स, आई एम डॉक्टर प्रीति। तो आज हम बात करेंगे जब हमारे जोड़ों में साइनोवियल फ्लूइड की कमी हो जाती है धीरे धीरे एक एज पे पहुंचने के बाद में क्या होता है, जो मोटे गद्देदार परत होती है वो धीरे धीरे पतली होने लगती है और जो वहां पर बोन फ्रिक्शन होने लगता है, जो हड्डियां होती हैं वो एक दूसरे से टकराने लगती है, फ्रिक्शन होने लगता है। तो वहां पे बहुत ज्यादा पेन की समस्या होती है। इस कंडीशन को हम ऑस्टियो अर्थराइटिस कहते हैं। जॉइंट जो है वो बहुत वीक फील होने लगते हैं, बहुत कट-कट की आवाज आती है, वहाँ पे चरमराहट, एक क्रेपिटस साउंड होता है, चरमराहट की आवाज आती है जब कोई काम करते हैं, उठते बैठते हैं, वजन उठाते हैं तो। जोड़ों में अकड़न होती है, बहुत स्टिफनेस हो जाती है, दर्द फील हो सकता है आपको चलते फिरते या फिर कोई वजन उठाने पे या बहुत देर बैठ लिए तो। जोड़ों में सूजन आ सकती है और धीरे धीरे जो बोन है फ्रिक्शन की वजह से वीक होने लगती है, घिसने लगती है। कभी कभी आपको फील होता है कि चलते चलते एकदम से जो ज्वाइंट है वो लॉक हो जाता है ड्यू टू वीकनेस। तो ये सारी समस्याएं हैं, ये ड्यू टू लैक ऑफ साइनोवियल फ्लूइड की वजह से ये कंडीशन आती है। इसके लिए होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत सारी हैं, काफी अच्छा काम करती हैं, ब्राइनिया, रस्टॉक्स, कैलक्रिया फ्लो जैसी बहुत सारी मेडिसिन है। पर जो बेस्ट इफेक्टिव मेडिसिन है वो कॉस्टिकम 30 पोटेंसी में 2-2 बूंद सुबह शाम ले सकते हैं। एक नेक्स्ट मेडिसिन है जो परिजात से बनती है, जिसको हर श्रृंगार कहते हैं, और हर श्रृंगार जो है जोड़ों के लिए बहुत ही इफेक्टिव है और लोग घरेलू उपाय भी इसका करते हैं। तो वो मेडिसिन है निक्टेंथस अर्बर ट्रस्टीज होम्योपैथिक मेडिसिन। ये मदर टिंचर फॉर्म में 10 से 15 ड्रॉप आधे कप गुनगुने में पानी में मिला के सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं और धीरे धीरे कम कर सकते हैं। जैसे आपको आराम मिल जाए, दिन में 2 बार कर दीजिए। अब 15 डेज टू अप टू 1 मंथ ले सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन। थैंक यू सो मच।